मेरे मियाँ भी बेचारे मजबूर हैं, मैं खुद मजबूर हैं, मैं बीमार हैं, कुछ उन्होंने को काम भी नहीं, लोगों ने कर्जे ऐसी देनी है, बहुत मुश्किल हालात है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चाहे तो बाकी जड़ा बच्चे का इंशाल्लाह यदा यूनिफॉर्म और किताबा जड़िया ने यदियाँ भी तुम उसकी फौरी लैके देंगे, बाकी थोड़े इलाज की भी कोशिश करांगे। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाज़रीन तुहाड़ी खिदमत हाज़र है तुहाड़ा होस्ट बाबर बेग और तुसीं वेख रहे हो अपना ABHD TV। नाज़रीन अज मैं एक ऐसी फैमिली को आया जी, ये दोनों मियाँ बीवी ही बेचारे मजदूर ने, और ये कासम साहब ने, कासम साहब जड़े ने ये पहले रक्षा चलाते सन, लेकिन हुण रक्षा नहीं चला रहे, बर्तना दे कारखाने काम करते हैं, लेकिन चूंकि बर्तना दे कारखाने जड़ा वो अजकल गैस का प्रॉब्लम है, क्योंकि बर्तन गैस ना पकते हैं, गैस ना बनते हैं, और जड़े बाजी होरी ने जी इन बेचारियां का ये भी मजदूर भी ने, और इन दे गुर्दे दे च वड्डियां पत्थरियां ने जिहड़ियां कि या तो अपरेड नाल ते या फिर छुआवां नाल ही जायल हो सकदियां ने। असी इन्हां नाल गल करने आ, ये किराए दे मकान च रहिंदे ने और कई महीने का किराया जिहड़ा इन्हां दे सिर ते वे, खैर किसे तरह साडा इन्हां नाल असी तक इन्हां तक पहुँचे हाँ, और असी इन्हां नूं पुछना चाहते हाँ कि आखिर इस महंगाई के दौर च, इस नफसा नफसी के दौर च ये किस तरह जिंदगी गुजार रहे हैं, अपने बच्चों को किस तरह अफोर्ड करते हैं, किराया किस तरह देते हैं, जदों के दोनों मियाँ बीवी ही माजूर ने। अल्लाह ताला सेहत और तंदुरुस्ती इस वास्ते अल्लाह ताला ने कहा कि हज़ार नेमत है, तो जिहड़ियां नेमत इन्हां कोल नहीं, पुछने आ किस तरह जिंदगी गुजार रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा बाजी ये दसो कि जिहड़ा घर है किराए का तुहाडा? हाँ जी किराए का। ਇਹਦਾ ਕਿੰਨਾ ਕਿਰਾਇਆ ਦਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ? ਸਾਡੇ 'ਚ 6000 ਰੁਪਇਆ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਕੁਆਟਰਾਂ 'ਚ ਅਸੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਾਈ। ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸ ਘਰ 'ਚ ਕਾਫੀ ਫੈਮਿਲੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ? ਹਾਂਜੀ ਕਾਫੀ ਫੈਮਿਲੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ। ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿੱਦਾਂ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੁੰਦਾ? ਬਸ ਭਾਜੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਆਸਰਾ ਹੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਮੀਆਂ ਵੀ ਵਿਚਾਰੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਖੁਦ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਕੁਛ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੰਮ ਵੀ ਹੁੰਦਾ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਰਜ਼ੇ ਅਸੀਂ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹਾਲਾਤ ਹੈ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਹੱਥ ਫਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ, ਜੋ ਅੱਲਾ ਦਾ ਆਸਰਾ ਮਾੜੀ ਚੁੰਗੀ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨਾ ਬਹੁਤ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਪੜ੍ਹੇ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਬੂਰ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਵੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਸਾਡੀ ਖੁਆਇਸ਼ ਪੂਰੀ ਹੋਵੇ, ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਚੱਲ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਗੁਰਦਿਆਂ 'ਚ ਪੱਥਰੀਆਂ ਮੇਰੇ, ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਇਲਾਜ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਵਸੀਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਜ਼ਬੂਰ ਹੈ ਭਾਜੀ ਮੈਂ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਆਸਾਨੀਆਂ ਫਰਮਾਏ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਸਕੂਲ ਪਾ ਦਿੱਤਾ? ਸਕੂਲ ਪਾਇਆ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਕਿਤਾਬਾਂ ਵਾਸਤੇ, ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਵਾਸਤੇ, ਇਹਦੇ ਬਸਤੇ ਵਾਸਤੇ, ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵਸਾਇਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਹੈ ਅਤੇ ਦੋ ਟਾਈਮ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਹੈ ਅਤੇ 4-5 ਦਿਨ ਜੇ ਫਾਕੇ ਕੱਢਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਢਦੇ ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਭਾਜੀ, ਸਾਡਾ ਵਜ਼ੀਲ ਕਰਦਾ ਮੇਰੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਹਰ ਖੁਆਇਸ਼ ਪੂਰੀ ਹੋਵੇ, ਹਰ ਤਮੰਨਾ ਪੂਰੀ ਹੋਵੇ, ਮਗਰ ਮੇਰੇ ਮੀਆਂ ਦੇ ਇੰਨੇ ਵਸਾਇਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਰਜ਼ੇ ਵੀ ਦੇਣੇ ਹੈ, 3-4 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਅਜੇ ਕਿਰਾਇਆ ਵੀ ਦੇਣਾ ਭਾਜੀ। ਅਤੇ ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਫੈਮਿਲੀ 'ਚੋਂ, ਖਾਨਦਾਨ 'ਚੋਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜਾਂ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ? ਨਹੀਂ ਭਾਜੀ ਕੋਈ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹਾਲਾਤ ਖੁਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਤਾਂ ਬਾਜੀ ਇੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਕਦੀ ਕਿ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਦੇਖ ਕੇ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਖੁਦਾ ਤਰਸੀ ਕਰਦਾ, ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਮੀਆਂ ਬੀਵੀ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹੋ? ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਇਹ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਐਸੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਕੰਨ ਸੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਹੈਲਪ ਕਰੋ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤਾਮਨ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਕਦੀ ਐਸਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੇ? ਜੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸ਼ਰੀਫ 'ਚ ਇੱਕ ਦੋ ਸਾਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਵੀ ਹੈ, ਰਾਸ਼ਨ ਵਗੈਰਾ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਬਸ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਕੋਈ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਹਕੀਕਤ ਹੈ ਕਿ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਇਹਦੇ 'ਚ ਹੀ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਿ ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹੈਲਪ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਔਰ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਯਕੀਨਨ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ 2 ਟਾਈਮ ਜਾਂ 3 ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਖਾਣਾ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਸੁਬਹ ਨਾਸ਼ਤਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਫੂਡ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਖਾਣਾ ਹੈ, ਰੋਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਦਾਲ ਰੋਟੀ, ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਮਤਲਬ ਉਹ ਤਾਂ ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ, ਲੇਕਿਨ ਰਮਜ਼ਾਨ 'ਚ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਬਰਮਾਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਰਮਜ਼ਾਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਇਦ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਘੱਟ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮਹੀਰ ਹਜ਼ਰਾਤ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਆਪਣੇ ਆਸ ਪਾਸ ਵੇਖਣ, ਆਪਣੇ ਆਂਢ ਗੁਆਂਢ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਣ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਅਤਾ ਕੀਤਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖਣ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਐਸੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਹੱਕਦਾਰ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਮਤਲਬ ਤਾਵਨ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਕਿ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਨਾ ਪੇਸ਼ ਆਵੇ ਕਿ
कोई बंदा उन्हें हालात में भांपे या उन्हें तक पहुँचे या उन्हें तक। अच्छा तो बच्चा ता जो यूनिफॉर्म किताबा बस्ता कुछ भी नहीं लैके दिता तुम? नहीं भाई अजय किराए वाले तंग किया वा जी किराए तो परेशान है इन्ने बंदा को किराया भी मंग रहे उधार कोई उधार भी नहीं दे रहा अजी देंगे चले को किराए कर्जे मरकूज होवें है वो उतर जे फिर कुछ करेंगे अजी किराए 3 महीने की देनी है भाजी साढ़े को इन्ने के दवाई भी नहीं आती हैगी। अच्छा ठीक है तो जी पत्थरी है ताकि वो बारे डॉक्टर ने तुम की कहा? डॉक्टर कह रहे हैं जल्दी जल्दी ऑपरेशन कराओ वरना थोड़े गुर्दे जाया हो जाएंगे। अच्छा ठीक है जी। नाजरीन इन्हां दे काफ़ी वड्डे साइज जिहड़ा है वह पत्थरियां ने और असी रिपोर्टां जिहड़ियां ने वो इंशाल्लाह सानू शेयर कर देंगे ते इन्हां दियां रिपोर्टां अल्ट्रासाउंड वगैरह सारा कुछ होया है और इसी इंशाल्लाह कोशिश करांगे कि असी इन्हां दा जिहड़ा शवावां नाल मतलब इलाज गुर्दे का उसी करवा सकीए। अल्लाह की मदद नाल अल्लाह तआला सानू हिम्मत दवे और तफीक दवे और हुंदा वो ही है जो मंजूरे खुदा हुंदा है। असी कासम साहब ना कोई एक मिनट की गल करांगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। ते कासम साहब अजकल की कर रहे हो तुसी? बर्तन दा काम करदा वे गैस होवे ते काम कर लेता नहीं ते वेले घर ही आ। ते फिर किस तरह सर्कल चलदा है किस तरह निजाम चला रहे हो? सबर करके अंदर ही बह रहे हो चुप करके? बस इंज ही समझ लो जे काम हो कर लेता नहीं तो घर ही बैठे हैं ना तो कदम आने जाने जो ना कदम ना फिरन जो हैं ना कोई कोई चीज़ जी बंदा कुछ बाहर बंदा कुछ अगर ला आए। अच्छा ये दसो कि तुसी क्यों नहीं कोई ऐसा काम कर लेंगे बैठने वाला जो बह के मतलब कोई छोटा मोटा काम कर लिया जाए तो थोड़े बच्चों की दाल रोटी चलती रहे? काम कोई ऐसा घुंडर से ही नहीं थे बस बर्तन का काम से ही ना रक्षा चलाने तो रक्षा बंद हो गए हैं उस तो बाद ना कोई रक्षा हूँ लगता वो ना चलता तो ना वो चलाई जाता सी एन जी रक्षा चलते नहीं है साढ़े को। नादरी ने आटो रक्षा चलाते सन जदों के आटो रक्षे का कारोबार जोड़ा दिन ब दिन मतलब वो बहुत बुरा होता जा रहा है ना हुण दे बराबर है चूंकि चिंगची रक्षा जोड़ा उन्हें पाकिस्तान बहुत ज़्यादा गिरफ्त जी है वो अपनी बना ली है और ज़्यादातर लोग जो चिंगची से सफ़र करते हैं चूंकि चिंगची जिते 20 रुपये चो सफ़र कर लेंगे ने अगर आटो रक्षा तो 150-200 रुपये ही अफोर्ड हों लेकिन वो चूंकि स्पैशल रक्षा कराने वाले लोग बहुत घट रह गए हैं और इसे लिए मतलब डिमांड जी है पाकिस्तान बहुत ज़्यादा घट गई है क्योंकि महंगाई की वजह तो हर बंदा बचत चाहता है। तो सो असी इंशाल्लाह जो अल्लाह नूं मंजूर है असी देखांगे कासम साहब लई कोई ऐसा सिलसिला कोई ऐसा तरीकाकार मतलब कोई छोटा मोटा जिहड़ा है वह बन सके कि मतलब एक बैठ के जिहड़ा काम है वह कर सकन और मतलब अपने बच्चों वास्ते दाल रोटी जिहड़ी अपनी वह सीधी कर सकन और इन्हां च खुद ही इतमादी होवे कि अपने बच्चों वास्ते आप रिजक जिहड़ा है उन्हों जनरेट करके तक अपने घर लियांदे ने और फहर ना जी सकन। बाजी तुसी देखने वाले नूं कोई पैगाम देना चाहोगे? मेरा यह पैगाम है सारे वेखन भैन भाणों के कुता तरसी कोई साडा कोई वसीला बन जाए कोई राशन वगैरह का या कोई कारोबार हो जाए तो होर कोई पैगाम नहीं है कि असी भी तुहाडे आ इंसान है असी कोई गद्दा कर नहीं है कि तेरे को हाथ नहीं फैलाते तो मेरे साढ़े बच्चे अच्छे तो अच्छे स्कूल च पढ़े साड़ी अपनी ख्वाहिश नहीं है साढ़े बच्चों की है साढ़े बच्चे पढ़ जाए साढ़ा आने वाली नस्ल है मुस्तकबिल वर्षा भर जाए साढ़े अच्छी अद्धे जी खुश हो जाएंगे। ठीक है जजाकल्ला। राशन जिहड़ा इंशाल्लाह फसल खुदा तुहानू वह भी असी जिहड़ा वो असी तुहानू कल ही मतलब राशन जिहड़ा वो पहुँच जाएगा सुबह और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चाहिया तो बाकी जिहड़ा बच्चे का इंशाल्लाह इहदा यूनिफॉर्म और किताबा जिहड़ियां ने इहदियां भी तुहानू असीं फौरी लैके देंगे बाकी तुहाडे इलाज की भी कोशिश करांगे इन्हां लई भी करांगे अगों अल्लाह नूं की मंजूर है ये कल की जिहड़ी गल है वह अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं साडी कोशिश है असीं खलूसे नीयत ने इंशाल्लाह ये कोशिश करांगे। नादिन इहदे नाल ही इस तरह दियां हज़ारां और लखां कहानियां और ऐसे हीरे जिहड़े असी खरीद के ते अलहम्दुलिल्लाह जन्नत च बहुत सारी प्रॉपर्टी दे मालक हो सकने हैं इहदे बारे सोचना इहदे नाल ही मैं तुहाडे कोल इजाज़त चाहवांगा फिर इंशाल्लाह तुहाडी खिदमत च हाज़र होवांगा किसी नवी वीडियो नाल उदों तक इजाज़त दिओ पाकिस्तान जिंदाबाद।